الرحيم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. السلام علیکم ناظرین, اس وقت ہم رواں دواں ہیں اسکردو شہر کی جانب. چلو اب اسکردو چلتے ہیں, بہت آوارہ گردی کی. اس وقت اسلام آباد سے ہم نکلے تقریباً 8 گھنٹہ ہو گئے ہیں. یہ جو ایک خوبصورت مقام پر ہم پہنچے ہیں اسے کہا جاتا ہے ناران. یہ سب سے اپنی خوبصورتی کے لحاظ سے بڑی خوبصورت جگہ مانا جاتا ہے. یہاں پر سیر و تفریح کے لیے دنیا سے مختلف لوگ آ جاتے ہیں. آئیے ہم آپ لوگوں کو سفر کرائیں گے گلگت بلتستان کا, اسپیشلی اسکردو کا. آئیے ہمارے ساتھ رہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں بڑا زبردست یہاں پر ایک ویو ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے, ہم بڑا انجوائے کر رہے ہیں. آئیے ہمارے ساتھ اسکردو کا سفر کریں اور اسکردو کو انجوائے کریں. اس کے ساتھ ہی آپ کو آئے کیا نظارہ اس وقت آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے. اس وقت یہ بھی ناران کا ایک حصہ ہے. اب یہ روڈ نئے نئے اوپن ہو گئے ہیں تو آپ کو یہاں پہ برف بھی دیکھنے کو ملے گا. آئے ہائے ہائے کیا نظارہ اس وقت دیکھنے کو مل رہا ہے. اس وقت یہ ہے جی, ابھی روڈ نئے نئے اوپن ہو گئے, نالے میں ابھی بھی برف باری ابھی بھی ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں بڑا انٹرٹین کر رہا ہوں. اور برف کھانے کے لیے ظاہر بات ہے کہ ایک وہ نہیں ہے, کھانے کھا نہیں سکتے کیونکہ یہاں پہ کچرے بھی ساتھ ہیں. اوئے پانی, اس کے اندر سے پانی آ رہے ہیں. تو بہرحال بڑا زبردست جگہ ہے اور ہمارے ساتھ رہیے. السلام علیکم ناظرین, ویلکم ٹو سعیدن ولاگ. اس وقت میں موجود ہوں بابوسر ٹاپ. ناران کاغان کا روڈ 2023 میں اوپن ہوا جاتا ہے اور اس وقت ایک ہفتہ ہو گئے اور ہم یہاں پہ آئے ہوئے ہیں. تو یہ ہے بابوسر ٹاپ. ابھی برف ابھی تک پگھلے نہیں, ابھی پورا برف ہی برف ہے, بہت ٹھنڈ ہے. صبح کے تقریباً 9 بج چکے ہیں, ابھی تک اتنی ٹھنڈ لگ رہی ہے, اتنی ٹھنڈ لگ رہی ہے یہاں پہ. اور آپ کیمرہ مین سے گزارش ہے آپ تھوڑا عقب میں پورا چاروں طرف دکھا دیجئے. اور اس وقت موسم بڑا سہانا ہے اور یہ ہمارے ساتھ آئے ہوئے انجینئر اور جاوید انجینئر صاحب خود موجود ہیں. تو بہرحال بہت خوبصورت نظارے اس وقت آپ کو دیکھنے کو ملے گا یہاں پہ بابوسر ٹاپ پہ. سب سے بڑی بات ہے یہ برف, برف انجوائے کریں گے. تو بہرحال آئیے انجوائے کریں اور ہم آگے بھی آپ لوگ دکھائیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. بھائی آپ دیکھ سکتے ہیں برف, اوئے برف ہی برف ہے. اس پر تو سر ٹاپ ہم کراس کرتے ہیں, ابھی ہم چناز کی طرف پر روان دما ہے. اوئے ہائے ہائے یہ دیکھا برف, دائیں بائیں برف کے انبار لگے ہوئے ہیں اور لوگ اپنے نام بھی لکھے ہوئے. آئے ہائے کیا نظارہ اس کو دیکھنے کو ملے گا. یہ آپ ہمارے چینل پر اگر نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے اور ہم بھی نیچرل بیوٹی آپ لوگوں کے سامنے لانے کی بہت بھرپور کوشش کرتے ہیں. آئے ہائے ہائے کیا دیکھ سکتے ہیں بھائی, کیا نظارہ ہے اس وقت بابوسر ٹاپ پہ ہے. بھائی یہ پاکستان کا بڑا خوبصورت جگہ ہے, بڑا خوبصورت جگہ اس وقت آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے. آئے ہائے ہائے کیا نظارہ اس وقت آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے. بابوسر ٹاپ سے اس وقت اسکردو کی جانب ہم روان دوا ہیں. اب اسکردو میں مختلف مقامات ہیں, شنگریلا ہو گیا, اپر کچورا ہو گیا, گولڈ ڈیزرٹ ہو گیا. بھائی مختلف چیزیں ہم آپ کو دکھائیں گے بس. آپ بھائی تقریباً 12 گھنٹے کے بعد اس وقت پہنچ گئے ہیں جی. ہم ابھی جگلوٹ کراس کر چکے ہیں اور ایک جنکشن آنے والا ہے, اس جنکشن سے گلگت ریجن اور اسکردو ریجن یہاں پر تقسیم ہونے والا ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں ہم یہ کہا جاتا ہے اسے یہ جنکشن, اب یہ جنکشن آپ دیکھنے کو مل رہا ہے. یہاں سے اگر سیدھا گئے تو آپ گلگت سٹی پہنچیں گے, اگر یہاں سے آپ دائیں مڑے تو اسکردو کی جانب جاتے ہیں. یہ گلگت اسکردو جنکشن کہا جاتا ہے. اب ہم اسکردو کی طرف نکلے ہیں. یہاں پہ ایک الم برج پل آئے گا اور ایک برج آئے گا, اس برج سے ہم نے اسکردو کی طرف جانا ہے. اور آپ کو یہاں پہ ایک بورڈ بھی دیکھنے کو ملے گا. یہاں پہ اس بورڈ میں خپلو اسکردو دمبدس لکھا ہوا ہے. اس کے ساتھ آپ کو شگر بھی دیکھنے کو ملے گا اور کھرما بھی اسی راستے سے جاتا ہے, جو کہ یہ راستہ ہے اسکردو جنکشن ہے.
और स्कर्दू की तरफ जाते हैं। कुदरत का एक बड़ा शाहकार स्कर्दू जो कि अपनी खूबसूरती के लिहाज से दुनिया में एक खूबसूरत जगह माना जाता है। स्कर्दू में है जी शंगरेला, और शंगरेला रिजॉर्ट वहाँ पे सबसे खूबसूरत जगह है। अपर किचुरा लेक, सतपारा लेक आपको लेके जाएंगे, कोल्ड डिजर्ट, और एक ही व्लॉग में हम आपको तमाम चीज़ दिखाएंगे उसमें है जी। और शिगर में शिगर फोर्ड भी खूबसूरत वाक़ पे, हशुपा बाग एक बड़ा खूबसूरत जगह है। इसी तरह जी बड़ा खूबसूरत ये रोड भी नए नए मेटलिक रोड है जी, नए नए रोड है और ज़बरदस्त रोड इस बने हुए। आप लोगों ने घबराना नहीं है, स्कर्दू आइए इंजॉय करें और हमारे साथ रहिए, हम आपको पूरा स्कर्दू का नज़ारा करेंगे। एक ही व्लॉग में हमारे साथ रहिए। व्लॉग इस वक्त मैं मौजूद हूँ जी, ये है जी शंगरेला कार पार्किंग, जगह पर मौजूद हूँ। अभी मैं कार से निकला हूँ, अभी हमने आप लोगों को दिखाना है शंगरेला रिजॉर्ट जो कि गिलगित बल्तिस्तान का सबसे खूबसूरत तरीन जगह है। इस वक्त अभी हम जाने के लिए तैयार है, तो नाजिम देर किस बात की, आइए हमारे साथ। इस वक्त शंगरेला के अंदर हम इन हो चुका है भाई, ये जी शंगरेला रिजॉर्ट, यह गिलगित बल्तिस्तान का सबसे खूबसूरत तरीन जगह है। इस वक्त हम इस खूबसूरत जगह के अंदर इन हो चुका है, थोड़ी देर बाद आपको पूरा शंगरेला रिजॉर्ट का नजारा देखने को मिलेगा। जी नाजरीन, ये है शंगरेला लेक जो कि इसका सबसे खूबसूरत एक वो यही है कि शंगरेला के इर्द गिर्द में जो इसके ना यानी सेंटर में जो लेक है सबसे मशहूर यही है, उसके इर्द गिर्द पूरा रिजॉर्ट बने हुए हैं। आपको ये मछली भी देखने को मिलेगा, कम होने कहां से ज्यादा सामान है। वाओ, दिमाग तो उससे हो जाओ पलिया ना, जी नाज़रीन इस वक्त मैं एक खूबसूरत जगह पे मैं बड़ा एक्साइटेड फील कर रहा हूँ। इस वक्त मैं मौजूद हूँ शंगरेला रिजॉर्ट में, मैं मौजूद हूँ। यह गिलगित बल्तिस्तान का सबसे खूबसूरत तो ऑलरेडी है ही है। यहाँ पर जावेद साहब कहते हैं कि कलम नगार जावेद साहब कहते हैं कि मैं अपनी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात इस शंगरेला में मैं अपनी आखिरी लम्हात गुजारना चाहता। आप देख रहे हैं ठंडे ठंडे पानी के साथ सर सब्ज व शादाब इर्द गिर्द रिजॉर्ट बने हुए हैं, और हशमत कमाल इलहामी कहते हैं कि पहाड़ी सिलसिले चारों तरफ और बीच में हम हैं, पहाड़ी सिलसिले चारों तरफ और बीच में हम हैं, मिसाले गोहरे नायाब हम पत्थर में रहे। जी नाजरीन इस वक्त मैं बड़ा इंजॉय कर रहा हूँ, शायद यहाँ पे हज़ारों टूरिस्ट यहाँ पे आए हुए हैं, शायद वो भी इंजॉय कर रहे होंगे। ये स्कर्दू सिटी में वाकई है, स्कर्दू सिटी से तकरीबन 15 किलोमीटर के फासले पर शंगरेला रिजॉर्ट मौजूद है। और ये देखो इस पानी में कश्ती भी चला रहे लोग, और इस मछली भी यहाँ पर है, और इसके इर्द गिर्द सरसब्ज और शादाब बड़े लोग बड़े इंजॉय कर रहे हैं, लोग भी बड़े इंजॉय कर रहे हैं। और हम टूरिस्ट से भी पूछना चाहते हैं कि आप इंजॉय कर रहे हैं कि नहीं, तो हमारे साथ रहिए। Thank you.
जी नाज़रीन, इस वक्त हम आपको लिए चलते हैं वहाँ पे मारखोर की जानिब। हम रवाना हैं, अब उसके बाद एक टूरिस्ट पॉइंट है वहाँ पे, एक ऊपर वहाँ से पूरा शंगरेला और बल्कि शंगरेला नहीं बल्कि पूरा कचरा वहाँ से नज़र आते हैं। हम उसकी जानिब रवाना हुआ हैं। सबसे पहले हम आप लोगों को दिखाएंगे मारखोर, जो कि गिलगित बल्तिस्तान में पाए जाते हैं। बड़ा खूबसूरत जानवर है, हमारे साथ रहिए। जी है मारखोर, बड़ा खूबसूरत मारखोर यहाँ पर मौजूद है इस वक्त शंगरेला रिजॉर्ट में। और देखो ये घास खा रहे हैं, इसके सिंग आप ज़रा चेक कर सकते हैं। तो अभी इसके इसके कान पे और सिंग पे अंकल ये क्या चक्कर है? मुर्गी बना के खा जाएगा। रास्ता उधर से आपको मैं इसमें गेड़ी ने ना जो 24 घंटा तू गेन मीन भाई, क्या खूबसूरत नजारा है। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नियामत को झुठलाओगे? कैमरा मैन से थोड़ा करीब आइए, जरा दिखा दीजिए। ये जी शंगरेला लेक और शंगरेला व्यू, और इधर से आगे थोड़ा अगर आगे आए तो ये है जी शंगरेला कार पार्किंग, ये है जी कचूरा। क्या खूबसूरत नज़ारा है जी, ये आप देख सकते हैं कचूरों का नज़ारा। इस वक्त आप शंगरेला व्यू पॉइंट पे मैं मौजूद हूँ, यहीं से आप नीचे देख सकते हैं कि क्या खूबसूरत जगह है, अल्लाह ने क्या ज़बरदस्त बनाया है। पहाड़ों के नीचे हरा भरा घास, बिल्कुल ग्रीनरी इस वक्त आपको यहाँ से देखने को मिल रहा है, क्या नज़ारा इस वक्त बनाया है। तो ये थे जी शंगरेला रिजॉर्ट। अपने जी भाई लोग, आप ये है जी सरफरंगा कोल्ड डेजर्ट कहा जाता है, और ये कोल्ड डेजर्ट यहाँ पे इंटरनेशनल जीप रैली यहाँ पे होता है, और इसे एक और नाम से मशहूर है, बाब शिखर कहा जाता है। शिखर का जो बाप है, यहाँ से आप शिखर की तरफ रवाना होता है। और इस वक्त हम शिखर की जानिब जा रहे हैं। शिखर में शिखर फोर्ड है, शिखर में और ब्लाइंड लेक शिखर और हाशुपी बाग शिखर। देखो एक खूबसूरत हाईवे आपको यहाँ से देखने को मिल रहा है, और क्या नज़ारा है इस वक्त। गिलगित बल्तिस्तान की खूबसूरती मतलब दुनिया की दिलफरेब जगहों में इनका नाम आ जाता है। और आप देख सकते हैं ये है जी कोल्ड डेजर्ट सरफरंगा शिखर, बड़ा खूबसूरत अपनी खूबसूरती में एक मालामाल है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं तो बड़ा इन्जॉय कर रहा हूँ जी उसी के साथ, शायद आप भी इन्जॉय कर रहे होंगे। अब हम शिखर की खूबसूरती आप लोगों को दिखाएंगे, हमारे साथ रहिए। एक फूल है एक गुलदान की है, हम गिलगित बल्तिस्तान की। नाज़रीन नाज़रीन हज़रात, इस वक्त मैं मौजूद हूँ डिस्ट्रिक्ट शिखर के खूबसूरत वादी वादिये वज़ीरपुर में मैं मौजूद हूँ।
आप शायद मेरे अकब में देख रहे होंगे कि क्या खूबसूरत नज़ारा इस वक्त आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर बहता हुआ दरिया के साथ यानी नीले आसमान के तले सईदैन शिगरी आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन हज़रात, इस वक्त दरियाए केटू अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा है और दरिया के किनारे पर मैं इस खूबसूरत नज़ारे से लुत्फ़अंदोज़ हो रही हूँ। और यह है वादिये बल्तिस्तान के सबसे खूबसूरत वादिये, वादिये शिगर कहा जाता है। वादिये शिगर के वज़ीरपोर आप देख रहे होंगे बहते हुए दरिया के साथ सब्ज़ो शादाब हरे भरे घास यहाँ पर मौजूद है और इसके साथ बाग भी बने हुए हैं। इसे कहा जाता है गुस्पा रंगा कहा जाता है और ये खूबसूरत शायद आप भी इंजॉय कर रहे होंगे और मैं बहुत इंजॉय कर रहा हूँ, शायद कैमरामैन भी इंजॉय कर रहे होंगे। तो नाज़रीन, मेरा मकसद ही नेचुरल ब्यूटी को और नेचुरल ब्यूटी को ऑल ओवर दुनिया के यानी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के थ्रू आप लोगों की खिदमत तक पहुंचाने के लिए हम दिन रात मेहनत करते हैं, दिन रात हम कोशिश करते हैं। लेकिन उसके साथ मैं एक पैगाम देने जा रहा हूँ, वो पैगाम कुछ यूँ है कि अगर आप अपने घर में बोर हो रहे होंगे, शायद आप नेचुरल ब्यूटी को एंजॉय करने की कोशिश कर रहे होंगे मगर आपके पास टाइम की किल्लत है, या अगर आप मेंटली तौर पर डिस्टर्ब है, तो कभी आप नॉर्दर्न साइड पे विजिट ज़रूर करें। इस तरह के खूबसूरत फिज़ा को एंजॉय करने का आपके पास मौका है, आइए एंजॉय करें। और हमारे व्हाट्सएप नंबर भी हम यहाँ पे आपको देंगे और इस व्हाट्सएप नंबर पे आप हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और आप हमसे गाइड ले सकते हैं। और यहाँ पे रुकने का हम आपको मुकाम यानी प्रोवाइड करेंगे, गाड़ी भी आपको प्रोवाइड करेंगे, आप आइए और ज़रूर एंजॉय करें इस नेचुरल खूबसूरत वादी। और एक और चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये आप पहाड़ देख रहे होंगे, इस पहाड़ के साथ ऊपर आपको बर्फ़ भी नज़र आ रहे होंगे, उसके साथ छोटे मोटे आबशार भी वहीं पे आपको नज़र आ रहे होंगे। इस तरह के नज़ारे दुनिया की कहीं पर कोने में आप चले जाए आपको नहीं मिलेंगे, सिर्फ आपको मिलेंगे तो गिलगित बल्तिस्तान में मिलेंगे। हम एक फूल है, एक गुलदान की है, हम गिलगित बल्तिस्तान के। हमारे शायर जनाब अहमद कमाल साहब, हशमत कमाल साहब फरमाते हैं कि पहाड़ी सिलसिले चारों तरफ और बीच में हम हैं, मिसाले गोहरे नायाब हम पत्थर में रहते हैं। नाज़रीन हज़रात, ये है जी गिलगित बल्तिस्तान के खूबसूरत जानवरों में से कुछ जानवर आप लोगों के सामने हैं और ये बकरी और उसके साथ ही और आपको भेड़ यहाँ पे देखने को मिल रहा है। वो घास खाने में बड़ा मशगूल है और उनके बच्चे इनके साथ हैं और ग्रीनरी को बड़ा इंजॉय कर रहे हैं ये भी। और इसी तरह हर चीज़ इस वक्त गर्मियों में गिलगित बल्तिस्तान में जो भी हो बड़ा इंजॉय करता है, क्योंकि ग्रीनरी इंजॉय करता है, पानी इंजॉय करता है, हर चीज़ इंजॉय करता है। यही गिलगित बल्तिस्तान की खूबसूरती में से कुछ खूबसूरती कुछ यूँ है। तो इस वक्त मैं मौजूद हूँ वज़ीरपोर शिखर में
तो हम नियली वाटरफॉल की तरफ इस वक्त रवा दवा है। तो इस वक्त ये वाटरफॉल जो कि स्कर्दू सिटी से तकरीबन 30 किलोमीटर के फासले पर है, सही कह रहे हैं ना, 30 किलोमीटर, तकरीबन 30 किलोमीटर के फासले पर है स्कर्दू सिटी से। ये शिखर सेंटर से आपको लगेगा गाड़ी पे 10 मिनट लगेगा। ये नियली एक गांव है, उसके मतलब यानी आपको उनके गाँव से होके आना पड़ेगा उस वाटरफॉल की तरफ। अभी हम जा रहे हैं, तो हमारे साथ आइए। भाई व्लॉग बनाना हर किसी की बस की बात नहीं है। देखो एडवेंचर और ट्रेकिंग करके ना आपको वाटरफॉल पे जाना पड़ता है, वीडियो बना के आप लोगों के लिए लाना पड़ता है। तो इसके लिए हो जाए सब्सक्राइब और प्रेस बेल आइकन ताकि मेरा हर वीडियो आप तक पहुंचाए। नेचुरल ब्यूटी पे हम व्लॉग बनाते हैं। और भाई लोग थक तो नहीं रहे ना? थक गया यार, क्यों नहीं है। और आप ये देख सकते हैं, मैं थोड़ा यहाँ पर बैठता हूँ और आप लोग को बताता हूँ। आप यहाँ से गाँव देख सकते हैं, इतना खूबसूरत गाँव है। ये जो पानी के पार है ना, उसे कहा जाता है छुका, तो हमारे साथ रहिए, चलो चलते यार। चलो आखिरकार 20 मिनट के सफर के बाद पहुंचा है चीन नियली वाटरफॉल। ये एक कुदरती वाटरफॉल है जो कि ये एक कुदरती नेचुरल वाटरफॉल है जो कि यहाँ पे मुझे पता होने पर हम यहाँ पे आ गए हैं। और हमारे साथ दोस्त भी हम यहाँ पर आ गए हैं इस वक्त। और बड़ा खूबसूरत व्यू है, ये 90 मीटर यानी उसकी ऊंचाई है, ऊंचाई 90 मीटर है और 90 मीटर से वहाँ पे पानी भी नीचे आ रहे हैं। और क्या खूबसूरत नज़ारा है इस वक्त इस वाटरफॉल का। जब मैंने ये देखा तो मैं बहुत मतलब इंजॉय कर रहा हूँ और वहाँ जाने का दिल कर रहा हूँ। तो आप लोगों के लिए यहाँ पे आया हुआ हूँ, ज़रा देखिए ये जो वाटरफॉल है नेचुरल वाटरफॉल। आखिरकार हम यहाँ पहुँच गए हैं। मेरे दोस्त कुछ कहना चाह रहे हैं। अच्छा मल्हा साहब, आप पास नहीं करिए। वाटरफॉल ये है जी नियली वाटरफॉल। इस वक्त हम यहाँ पहुंच गए हैं, बड़ा खूबसूरत व्यू है। और पानी भी देखो आप, बड़ा साफ पानी को दिखाई दे रहे हैं, बड़ा साफ पानी है। और जो तो पानी के छींटे हैं हमारे मुंह तक कैमरे तक लग रहे हैं और हवा की वजह से बड़ा खूबसूरत व्यू है। आइए हम चलते हैं, थोड़ा अंदर भी चल सकते हैं और इंजॉय करते हैं।
बहुत इंजॉय कर रहा हूँ सच में। ये जो खाने की सुनते हैं ना, बस हम तो सोच रहे हैं, बड़ा इंजॉय कर रहा हूँ, बड़ा एक्साइटेड हूँ। और जितना भी मेरे साथ था जो जितने यहाँ पे आए थे, सब बड़ा इंजॉय कर रहे हैं। और पानी भी बड़ा खूबसूरत पानी है होकर, और आप देख रहे हो ऊपर से नीचे गिर रहे हैं, और वाटर जो फॉल हो रहा है ना, मजे का है। और ये मतलब तुरंती से नीचे गिर रहे हैं, ये एक बड़ा एक्साइटेड फील है। क्योंकि जब हम जो नेचुरल चीज़ों को जब देखता है ना, तो हमारा दिल भाग भाग हो जाता है। तो मैं बड़ा इंजॉय कर रहा हूँ, जितना फोटो से इतना फोटो से खेल ले रहा हूँ, उतना फोटो से खेच रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ। जब गिलगित बल्तिस्तान में जब बारिश बरसती है तो नज़ारा आप देख सकते हैं। ए अब्र करम थम थम के बरस, इतना ना बरस कि वो ना आ सके, जब वो आए तो इतना बरस कि वो वापस ना जा सके। भाई गिलगित बल्तिस्तान की खूबसूरती में से खूबसूरती ये है कि इनकी आबशार, और दुनिया की खूबसूरत आबशारों में इनका नाम आ जाता है। यह है जी इंगली आबशार कहा जाता है। और उसके साथ अगर हम बात करें तो एक और आबशार बड़ा मशहूर है, उसे कहा जाता है खरमंग आबशार कहा जाता है। वो भी अपनी खूबसूरती का एक मकाम है इस वक्त, तो आप इंजॉय कर सकते हैं ठंडे ठंडे पानी के साथ। और नाज़रीन आप लोगों को लेके चलते हैं ब्लाइंड लेक शिखर। और ब्लाइंड लेक शिखर कहा जाता है, अगर उसे हम बल्ती में कहूँ तो उसे जरबल लेक कहा जाता है। बड़ा खूबसूरत लेक इस वक्त वादी शिखर में मौजूद है। आइए हम लोगों को लेके चलते हैं, आप भी आई थिंक इंजॉय करेंगे। और ये अपनी खूबसूरती में एक मालूमाल है, और बड़ा खूबसूरत जगह आपको देखने को मिल रहा है इस वक्त। लोग किस्ते में इंजॉय कर रहा है, बाहर बैठ के भी इंजॉय कर रहा है, बच्चे निहार है इस वक्त। और अपनी खूबसूरती में एक बड़ी खूबसूरती ये है कि गिलगित बल्तिस्तान में हर किस्म की खूबसूरती मौजूद है। इस वक्त मैं मौजूद है एक झील के पास, इस झील का नाम है ब्लाइंड लेक शिखर कहा जाता है। अगर उसे अगर बल्ती में तर्जुमा करें तो उसे जरबत्सो कहा जाता है। और ये क्या है, एक नेचुरल झील है, जो कि ना कोई आर्टिफिशियल है बल्कि नेचुरल झील है। ये डिस्ट्रिक्ट शिखर में वाकई है, स्कर्दू से तकरीबन 20 किलोमीटर के फासले पर है। और ये यानी शिखर के हदूद आगाज़ ही कहा जाता है। और यहाँ पे कश्तियाँ वगैरह है, अच्छे खासे टूरिस्ट के लिए जगह भी, फैसिलिटीज़ यहाँ पर मौजूद है इस वक्त। और अभी आपको मैं ये बता दूँ, अगर कैमरा जी भाई, आप एंजॉय कर रहे हैं आंट? या हम बहुत एंजॉय कर रहे हैं, और हम यहाँ अभी अल्हम्दुलिल्लाह ब्लाइंड लेक पहुँचे हुए हैं। अच्छा, आप थोड़ा तेज़ से बोले, शायद माइक नहीं इस वजह से सुनाई नहीं दे रहे। अच्छा, तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह ये शिखर में टूरिस्ट पॉइंट बना है। अच्छा, जितने भी सयाह यहाँ आते हैं वो ब्लाइंड लेक आए बगैर नहीं जाते। अच्छा, तो इसकी सबसे खूबसूरती है कि ये लेक बहुत यानी झील बहुत बड़ी है, और साथ ही यहाँ पर जो है तैरने के लिए बेहतरीन जगह है। जी बिल्कुल, जिसकी गहराई कम है, और मज़ीद क्या कहूँ मैं आपको। अच्छा, तो बहरहाल ये इसके अकब में आप देख सकते हैं बहुत हरी भरी घास आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, बहुत ज़बरदस्त व्यू आपको देखने को मिलेगा। लेकिन तमाम विजिटर्स से ये गुजारिश करते हैं कि आप आइए, लेकिन तकरीबन असल टाइम पर आ जाइए, क्योंकि दोपहर के टाइम पर बहुत गर्मी होती है, शदीद गर्मी। और यहाँ पर मसला ये है कि ये सहरा है इसके आसपास, तो इस वजह से यहाँ पे गर्मी ज़्यादा होती है। बहुत खूबसूरत पानी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, और ज़बरदस्त पानी, साफ़ पानी है, साफ़ पानी, और इतनी ठंडा भी नहीं है और इतनी गर्म भी नहीं है। तो बाहर एक मैं आपको बता दूं, तो एक नॉर्मल सा
पानी है, बच्चे बड़े इंजॉय कर रहे हैं इस वक्त, स्विमिंग कर रहे हैं और बड़े भी स्विमिंग कर रहे हैं, न कि बच्चे बल्कि बड़े भी बहुत इंजॉय कर रहे हैं इस वक्त। ब्लाइंड लेक शिखर पे ये स्कर्दू से तकरीबन 20 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है और इसके साथ ही पहाड़ है। इसकी खूबसूरती एक और खूबसूरती में शामिल यही है कि इसके साथ पहाड़ है। पहाड़ के ऊपर आप देख सकते हैं ब्लू ब्लू आसमान के साथ, और इसके साथ आपको छोटे मोटे बादल भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है और बड़े ज़बरदस्त माहौल यहाँ पे देखने को मिला। अगर फोटोग्राफी की बात करें तो बड़े ज़बरदस्त फोटोग्राफी आपको यहाँ से करने को मिलेंगे। तो बहरहाल ये शिखर के आगाज़ हुदूद आगाज़ में यही आ जाते हैं, आप देख सकते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त मैं पानी में जा रहा हूँ, ज़रा देखिए इतना गहराई नहीं है, ये जितना आगे जाएगा उतना गहराई ज़्यादा है। गर्मियों में नहाने का, स्विमिंग करने का एक अलग ही मज़ा है। तो तमाम टूरिस्ट से यही गुजारिश करते हैं कि आइए इससे ब्लाइंड लेक शिखर का विज़िट करें आप। और ये एक बहुत ज़बरदस्त एक बनाया हुआ एक नेचुरल है और बहुत वसी जगह पर फैले हुए हैं। तो बहरहाल आप आइए और नेचुरल ऑफ ब्यूटी को आप इंजॉय करें। बहुत शुक्रिया।